नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल हेल्थ एंड वास्तु में फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको पुरानी ट्रांसी को जड़ से मिटाने का आसान उपाय बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, अगर आपकी बहुत पुरानी ट्रांसी है और आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हो चुके हो, दवाई ले लेते हैं और वो मिटने का नाम नहीं ले रही, तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है। आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा एक ऐसा उपाय जिससे आप अपनी ट्रांसी को हमेशा लिए जड़ से मिटा सकते हो, वो भी बिना पैसे खर्च किए हुए। तो दोस्तों, ये सभी चीज़ें जानने के लिए आप मेरा पूरा वीडियो देखना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना ना भूलना अपने सभी दोस्तों और व्हाट्सएप और फेसबुक पर। और अभी तक आपने मेरा चैनल हेल्थ एंड वास्तु को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों, उसके लिए आपको चाहिए वह है पत्ते। दोस्तों, इन पत्तों को थोड़ा ध्यान से देख लीजिए। ये अमरूद के पके हुए पत्ते हैं। दोस्तों, ये पत्ते आपकी ट्रांसी को जड़ से मिटाने में बहुत ज़्यादा सहायक होते हैं। दोस्तों, अमरूद में ऐसी काफ़ी प्रॉपर्टीज पाई जाती है जो आपकी ट्रांसी को हमेशा लिए जड़ से मिटाने में लाभदायक होते हैं। तो दोस्तों, जैसे वीडियो में मैं बताऊं वैसे ही इसका प्रयोग करना जिससे कुछ ही दिनों में आपकी ट्रांसी हमेशा लिए मिट जाए। तो दोस्तों, 4 से 5 पत्ते आप ले लीजिए। ये ज़्यादा सूखे हुए भी नहीं होने चाहिए और ज़्यादा ताज़ा भी नहीं होनी चाहिए, ये होने चाहिए पके हुए पत्ते। दोस्तों, 4 से 5 पत्ते लेने के बाद में आप इनको जला लीजिए। दोस्तों, जलाने के बाद में इसका जो बुरादा बनेगा, उस बुरादे को आपको रात को सोने से पहले गर्म पानी के साथ आपको लेना है। दोस्तों, ये इतना सा बुरादा बन जाएगा, 4 से 5 पत्ते। अगर आपको काफ़ी लंबे टाइम से काशी है तो ये 10 से 15 पत्तों का आप प्रयोग कीजिए जिससे आपको बहुत जल्दी लाभ मिले। तो 10 से 15 पत्ते जलाने के बाद में उनका बुरादा बन जाएगा। उस बुरादे को हाथ में लीजिए और पानी का गिलास लीजिए जिससे बुरादा लेने के बाद में आप पानी का गिलास पी सको। दोस्तों, अगर आप ऐसा करते हो तो आपका 5 से 7 दिन में आपकी ट्रांसी जड़ से मिट जाएगी और दोबारा कभी भी नहीं होगी। तो दोस्तों, अगर आपको और आपके घर में किसी को भी कोई भी समस्या है तो आप मुझे कमेंट्स करके बताइए। मैं उसका आपको बहुत अच्छा और आसान उपाय बताऊंगा जिससे आप उससे हमेशा फ्री हो सको। तो दोस्तों, ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।